ढीला छोड़ें, छोड़ दें ढीला, रिलैक्स रखें, एकदम नीचे रखें, हाँ छोड़ दीजिए ढीला, रिलैक्स, ठीक है, क्लोज थोड़ा सा और करना, ढीला छोड़िए, रिलैक्स छोड़िएगा। चलने में आपको पहले दाहिने साइड दर्द शुरू होता है और फिर बाएं साइड? नहीं, दाहिने साइड जाते रहता है। हाँ। बाएं साइड? बाएं साइड भी बाद में धीरे धीरे बढ़ जाता है। हाँ। अभी किधर शरीर लग रहा है, किधर झुका हुआ है? अभी इधर प्रॉब्लम होता है। झुका किधर हुआ, किधर लगता है शरीर, किधर झुके? बाएं साइड। बाएं साइड। ठीक है। चलने में किस तरफ तनाव, पैरों में तनाव ज्यादा आता है? ये दाहिने में जाता है। आगे धीरे धीरे झुके, धीरे धीरे झुके, झुके आगे, आगे धीरे धीरे झुके, हाँ झुकते जाइए, झुकते जाइए, ठीक है, वापस सही है। कहाँ ज़्यादा तनाव की हुआ? ये यहाँ हुआ और तो ये पट्टा थोड़ा खींचता है। ठीक है, चलने में कभी ज़्यादा खींचने लगता है। अरे धीरे धीरे पीछे आएंगे, हाथ यहाँ पीछे नहीं आएगा, कोई बात नहीं, हाथ यहाँ पीछे रखिए, ऐसे ऐसे, ये हाँ ऐसे हाथ रखिए, हाँ पीछे पूरा खींचता है। इस तरह ऐसे रखते हैं, हाँ पीछे आएंगे, गर्दन पीछे ले आइए, हाँ ठीक है, रिलैक्स, हाँ ढीला छोड़िए, रिलैक्स छोड़िए, रिलैक्स, छोड़िए, बिल्कुल रिलैक्स, छोड़िए ढीला, रिलैक्स, ढीला छोड़िए, ढीला, गर्दन ढीला छोड़ें, छोड़ दें ढीला, रिलैक्स रखें, एकदम नीचे रखें, हाँ छोड़ दीजिए ढीला, रिलैक्स, ठीक है, क्लोज थोड़ा सा और करना, ढीला छोड़िए, रिलैक्स छोड़िएगा। बेतब करो, गहरी सांस लीजिए, पकड़े रहिए हाथ रख के, गहरी सांस लीजिएगा, ढीला छोड़ दीजिए, एकदम ढीला छोड़िएगा, रिलैक्स, ढीला छोड़ें, शरीर को रिलैक्स रखिए। टाइटनेस कहाँ कहाँ हो सकती है? बैक की मसल भी टाइट है। कहाँ है लेमन? ढीला छोड़ें, गहरी सांस लें, ढीला छोड़ें, एक बार और, ढीला छोड़ें, गहरी सांस, ढीला छोड़िए, गहरी सांस लीजिए, ढीला छोड़िए, एक बार और, ढीला छोड़िए, अगेन ढीला छोड़िए, दोनों तरह से मोड़ेंगे, छोड़ दीजिए, पैर छोड़ दीजिए, कुछ नहीं करना। ढीला छोड़ें,
रिलैक्स रखिएगा, बिल्कुल ठीक है, रिलैक्स ढीला। ढीला छोड़िए, एकदम ढीला छोड़ दीजिए। देखो इधर आओ, बायलैटरल हिप फ्लेक्सस टाइट है, ठीक है, लेफ्ट वाला ज़्यादा टाइट है, राइट वाला कम टाइट है, ठीक है। गहरी सांस लेंगे, ढीला छोड़िए, गहरी सांस, ढीला छोड़िए, फिर से ढीला, दोनों पैरों को नीचे पिलो रखोगे बेटा। एक सांस लीजिए, ढीला छोड़िए, छोड़िए छोड़ दें, ढीला छोड़, रिलैक्स, ढीला छोड़ें, हाँ रिलैक्स, गहरी सांस लेंगे, ढीला छोड़िए, छोड़ दीजिए ढीला, ढीला छोड़िए, गर्दन ढीला छोड़ेंगे, ठीक है, पेट की ढीला छोड़िए, ठीक है, दीदी यहाँ से 2 मिनट। ठीक है, गहरी सांस लीजिए, ढीला छोड़िए, ठीक है, धीरे धीरे उठिए, अभी आइए, सामने देखेंगे, हाँ ठीक है, फिर उधर जाइए, ठीक है, आइए, कुछ अंतर महसूस हो रहा है? हाँ कुछ आराम हुआ, लेकिन क्या लग रहा है? लेकिन इधर का थोड़ा सा पेन नहीं आ रहा है। पेन हो जाएगा, पहले से कुछ अंतर है? हाँ कुछ अंतर है। अंतर ऐसे झुक के नहीं खड़े रहना है, जैसे अभी खड़े हो गए, ठीक है, ये झुक के ऐसा नहीं खड़े हो गए, कुछ कसरत बता रहे हैं, वो कसरत करना शुरू कीजिए, ठीक है ना। अभी शरीर सीधा लग रहा है कुछ पहले से?